हेलो फ्रेंड, ये टाटा की जस्ट गाड़ी है, जस्ट पेट्रोल। इसका जो प्रॉब्लम है, ये मिसिंग का प्रॉब्लम है। ये आप देख सकते हैं, इसमें माल फंक्शन लाइट शो कर रही है। तो अभी मैं इसको स्कैनर लगाकर, ये आप देख सकते हैं, स्कैनर लगाने की जगह यहाँ पर है। तो ये मिसफायर कर रही है और गाड़ी बंद हो रही है फ्रेंड, ये आप देख सकते हैं। तो अभी मैंने स्कैनर लगाया है, ये आप देख सकते हैं, ये स्कैनर। तो ये गाड़ी बंद हो रही है फ्रेंड, मिसफायर होकर गाड़ी बंद हो रही है। तो फ्रेंड, ये आप देख सकते हैं। तो ये थोड़ा लेट हो गया, लोडिंग ले रहा है। तो फ्रेंड, ये आप देख सकते हैं, इसमें जो फॉल्ट बता रहा है वो टोटल पैडल पोजीशन का बता रहा है। और ये जो अपना इंजेक्टर सिलेंडर सर्किट सिलेंडर 1 बता रहा है। तो अभी मैं आपको इंजेक्टर मतलब अपना बताऊंगा अभी आपको। तो फ्रेंड, ये आप देख सकते हैं, ये इसका ये जो फर्स्ट नंबर का कॉर्ड है, ये कॉर्ड यहाँ से टूट गए। मतलब ये काफ़ी जगह से ये हो गए, इस वजह से करंट लीक कर रहा है और ये मिसफायर कर रही गाड़ी। तो अभी मैं आपको ये कॉर्ड बदला कर बताऊँगा। तो फ्रेंड, ये कॉर्ड है और ये मैं दूसरी कॉर्ड डाल रहा हूँ। ये वैन की कॉर्ड है, तो ऐसे चल जाता है, मगर इसकी कॉर्ड अवेलेबल नहीं है, इसीलिए मैं दूसरी कॉर्ड डाल रहा हूँ। तो फ्रेंड, ये मैंने कॉर्ड बिठा दिया है और ये पुरानी कॉर्ड है। फ्रेंड, मैंने उसका कॉर्ड बिठा दिया है और अभी मैं आपको गाड़ी स्टार्ट कर कर बताऊँगा। ये आप देख सकते हैं, जो कि अपनी गाड़ी पहले बंद हो रही थी। ये आप देख सकते हैं, बंद हो रही है, 2 मिनट। तो फ्रेंड, अभी मैं ये डाटा आपको डिलीट कर कर बताऊँगा। ये आप देख सकते हैं। सॉरी, ये कनेक्ट नहीं है। तो फ्रेंड, ये आप देख सकते हैं, ये कनेक्ट हो गए। और ये अपना जो प्रॉब्लम था, ये मिसफायर होकर गाड़ी बंद हो रही थी। एक्सीलेटर दिए तो चालू रह रही थी, मगर वो करंट उधर से छोड़ पकड़ कर रहा था, इसीलिए वो बंद हो रही थी। और फर्स्ट नंबर इंजेक्टर का प्रॉब्लम बता रहा था। जैसे कि आप देख सकते हैं, माल फंक्शन लाइट भी चली गई। मैं डाटा क्लियर कर दिए, अभी मैं डाटा चेक कर रहा हूँ। तो फ्रेंड्स, ये इंजेक्टर सर्किट बता रहा है, मगर अपनी माल फंक्शन लाइट चली गई है। तो अभी मैं आपको ये क्लियर कर कर बताऊँगा। तो फ्रेंड, ये अभी मैंने क्लियर कर दिए, आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड, ये मैंने क्लियर कर दिए और ये रिफ़्रेश कर कर बताऊँगा मैं अभी आपको, कि अगर कोई प्रॉब्लम रहा तो इसमें बता देगा।
तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं नो फॉल्ट कोड बता रहा। तो फ्रेंड्स अपना मिस फायर का प्रॉब्लम सॉल्व हो गए। और ये स्कैनर है, ये 1000 रुपये का है, अमेज़ॉन पर मिल जाएगा आपको। तो अपना जो मिसिंग का प्रॉब्लम था ये सॉल्व हो गया फ्रेंड्स, क्यों तो कॉर्ड सेट ख़राब था इसका।